हेलो अस्सलाम वालेकुम गाइस। मैं ना अपने दोस्त उमर के घर आया हुआ था। मैंने आपको बताया था ना हमने एक कंप्यूटर की बिल्ड बनानी थी, तो हम वही बनाने जा रहे हैं। सारी सेटिंग वेटिंग हो गई है, तो आए चले आपको दिखाते हैं। आ जाए। कमाल हो गाइस, ये सारा का सारा सामान है, ये हमने सेटअप कर लिया है। अभी इसकी अनबॉक्सिंग वीडियो बनेगी सारी चीज़ों की। ये पावर सप्लाई है, ये पंखे हैं, और ये कूलर है, और ये केस है। विंग लाइट लगा दी है, सब कुछ हमने सेटअप कर लिया है। अब आहिस्ता आहिस्ता इसकी अनबॉक्सिंग वीडियोस देखें, आप थोड़ी थोड़ी क्लिपिंग देखें। बाकी इन दी एंड हमारे भाई के जो वीडियो बनाएंगे, इनका भी यूट्यूब चैनल है। क्या नाम है आपके चैनल का? स्कूटर भाई। स्कूटर भाई है इनकी यूट्यूब चैनल का। तो कंप्लीट बिल्ड वीडियो की मैं आपको लिंक ये उसमें डाल दूँगा डिस्क्रिप्शन में, आप वहाँ से देख लीजिएगा। और मोन्टाज जो हम बनाएंगे वो सारे उसी में होंगे, तो आप उधर देख लीजिए। बाकी छोटी मोटी क्लिप्स जो हैं वो आपको हम दिखाते हैं कैसे बनाते हैं कंप्यूटर, आपको भी सिखाते हैं, हम खुद भी सीखते हैं। तो ख्याल रखें। पीस आउट। मेरा नाम है ये अस्सलाम वालेकुम गाइस। रिलैक्स, बिल्कुल रिलैक्स होना। चलो जाओ। अस्सलाम वालेकुम गाइस, मेरा नाम है उमर फारूक ए रिफा गेम्स। मेरा यूट्यूब चैनल था फेसबुक के ऊपर यूट्यूब के ऊपर सॉरी। तो अब जो है वो यूट्यूब चैनल जो था मेरा हैक हो चुका हुआ था। मैं लाहौर गया था ट्रैवलिंग के अंदर, तो उसके दौरान जो है वो चैनल हैक हो गया। तो हम वापस से आए हैं, अब वापस से यूट्यूब स्टार्ट कर रहे हैं। आपने नई बिल्ड लेकर आए हैं 789 के अंदर, जितना हमारे बजट में हमने किया। और आज जो हम स्टार्टिंग करेंगे वो करेंगे डार्क वेडर X5। तो भाई यहाँ पे शुरू हो गया है इसका काम तमाम करना ना, आपको मैं दिखाता हूँ। यहाँ पे फुल अनबॉक्सिंग हो गई है शुरू ना। बैग गिरा दिया उमर ने, ये देखें, ये उमर ना इसकी गिरा रहा था। उमर हिलाओ थोड़ा सा, गिर जाएगा खुद ही बस। से आने वाली X570F RGB ये IQ सपोर्ट भी करती है और ARQ भी सपोर्ट करती है। तो जो भी आपके पास सॉफ्टवेयर होगा इजीली उससे कंट्रोल हो जाएगी। ये 80+ ब्रॉन्ज है और फुली मॉड्यूलर पावर सप्लाई है। तो आइए इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं। कर दें? कर दें। पक्की बात है, पक्की बात है। हम पापड़ खा रहे हैं। हाँ, पापड़ खा रहे हैं। बड़े मज़े के पापड़ हैं, देखें आप सब ब्राइड करो, ट्राई कीजिए। अब आपको देख लो मज़ा उसको आए आगे तो करके वीडियो सही भी बनी है, बाद में अनबॉक्सिंग करके बैठे हो। प्यार से खोलो, आराम आराम से। मज़ा आ रहा है? रखो रखो, उन्हें दिखाओ, शो दिखाओ। बिहाइंड द सीन देखें, ऐसे फेंकी जा रही होगी। खोलें खोलें। ये मैं डालूंगा, बता रहा हूँ मैं। यार बॉस ये क्या बात की? ये तो डर यार मैं बर्गर छोड़। स्टार्ट बॉयज। चलो जो हम इसमें फैन यूज़ करेंगे, बहुत दुख से बताना पड़ रहा है जो हमने क्यों दुख से क्यों बताना पड़ा? अच्छा बॉयज, जो इसके हम फैन यूज़ करने वाले हैं वो है MF 120 GT नोन एज द एक्स फैक्टर फैंस। ये फैंस जो है इनके ऊपर X बना हुआ होता है बस, और RGB होती है, मगर इसी के ही तो मज़े हैं। आइए फिर इसको अनबॉक्स करते हैं, आपको दिखाते हैं इसके साथ साथ क्या क्या सिंग भी है, मदरबोर्ड सिंग होता है। वो वापस से स्टार्ट करो। बॉयज जो हम आज फैन यूज़ करने वाले हैं वो है MF 120 GT, ऑल्सो नोन एज द एक्स फैक्टर फैंस। ये मार्केट में न्यू है, काफ़ी न्यू है मगर काफ़ी मशहूर हो गए। अच्छा, इसके अंदर आपको जो है वो ARGB मिलता है। गाइस सीन्स ये हैं कि ये अनबॉक्सिंग चल रही है, ये अनबॉक्सिंग चल रही है। अब ये जैसे जैसे चीज़ों की अनबॉक्सिंग ख़त्म हो जाएगी, हम बिल्ड बनानी शुरू करेंगे। अब वेट कर रहे हैं एक हमारे भाई उमर भाई कितनी देर में वीडियो की अंदर अनबॉक्सिंग में लगाते हैं। जैसे जैसे अनबॉक्सिंग होगी कंप्लीट, हम बिल्ड बनाएंगे। यार मेरे खेत की माँ को
आगे आगे आगे, थोड़ा तो ऊपर लाओ इसको। पाइप्स आ रहे हैं, पाइप से ना थोड़ा सा ऐसे। हाँ हाँ सही है, बेहतरीन हो गया। ये क्या है? ये टेंसिल्स हैं, केबल्स हैं ये इसकी। अब शब हैं सिंक करने के। आता है ये सिंक करना तुम्हें? हाँ बहुत अच्छा, 8 RGB हैं, बहुत अच्छा आता है। मुझे तो आता ही नहीं है ये क्या है? माउंटिंग। ओ बताओ ना, व्यूअर्स को बताओ क्या है यार ये सब कुछ। जिसमें सामान माउंट करते हैं, आपको जो बंदा रिकॉर्ड कर रहा है ना उसके अंदर। अब अगर भाई क्या कह रहा है ये, मेरे अंदर माउंट करवा रहा है सामान। ये क्या है? ये फैंस हैं। ये करते क्या है? ये आयु के अंदर देते हैं। गोल गोल नहीं घूमते ये? घूमते हैं। फैंस बहुत प्रीमियम है यार, फैन की टांग तोड़ दो। मैं भी घुमा के ट्राई करूँ? हाँ कर लो। बताओ, वीडियो में बताओ, लोगों में बताओ क्या लगेगा। जो हम इसमें लगाएंगे ना 1 TB की, हम इसमें SSD लगाएंगे। बड़े बड़े लोग हो गए हम लोग माशाल्लाह। ये साइड में दिखाओ यहाँ। सॉरी फोकस करने दें। ये ज़रा ना हमने मारी थोड़ी देर के लिए भाई से, आप लोगों को दिखाने के लिए। देख रहे हैं ये 1 TB की ये Gen 4 की है। और घुमाओ, उल्टा करो तो। ये देखिए, सॉरी ये हम, आप इसके खुद ही पढ़ लें, आप पढ़े लिखे लोग होंगे इंशाल्लाह। ऐसे ही है, पढ़े लिखे तो बहुत है भाई माशाल्लाह से। टाइम भी दिखा देते हैं हम। एक नोटिफिकेशन आ रही है, देख मैगी के। वाली घड़ी ओहो तंग कर रही है। बाहर निकले, इसमें वो है ही नहीं, जेस्चर है। आ गया। टाइम देख रहे हैं आप, टाइम हो रहा है GPU की तरह। ये क्या लगा रहे हैं भैया? भैया वीडियो में आ रहे हैं, आपको मैंने ले लिया। या सिंगल स्क्रू सबसे छोटा दे दो भाई, इसको दे दो, छोटा सा बड़ा सा हर किस्म का स्क्रू दे दो। ड्राइवर भी लगाओ साथ में। यार अब्दुर्रहमान, ये क्या कर रहे हो तुम? ये ये बना रहा हूँ। वीडियो नहीं पता, और ताज नहीं बनाना था तुम्हारी बिल्ड के लिए। अच्छा यार, हाँ। मैं तो आराम कर रहा था, तुम यहाँ पे बैठ के काम कर रहे हो यार। ये देखो, सिस्टम मास्टर से बन गया है। अब क्या हम इसका बात है। मोन्टाज बनाएंगे। बाकी सब कहाँ आएगा? स्कूटर भाई के YouTube चैनल पे, तो स्टे ट्यून्ड फॉर दैट। If you guys like this video, so drop a like. If not, drop a dislike. Your boy is leaving. Stay tuned for the next video. Bye bye. Peace out. The chains go free me, looking for change, looking for pain, pulling a mob, pushing a train, I'll never stop, stick to a lane, pick up the pieces and go rearrange.